Good morning, dear students. Today I am going to discuss with you lecture 5 of unit 1. In this lecture I will discuss with you the Avogadro number. Next we have mole concept, then different definitions of mole. After that, mole concept in case of ionic compounds, SI definition of mole, and finally the application of Avogadro's number and mole concepts. So let us take first of all mole concept. In my previous lecture I have told you that we have relative atomic masses and relative molecular masses. When these masses are expressed in grams, they become gram atomic masses and gram molecular masses. And that much quantity of any substance, that is known as 1 gram atom in case of an element, and in case of molecule, that much quantity is known as 1 gram molecule. Okay, so after these relative atomic masses, now the number of particles present in 1 gram atom or the number of molecules present in 1 gram molecule of substance has been determined by Avogadro's, and these particles, their number is equal to 6.022 into 10 raised to power 23, and this number is known as Avogadro's number. Okay, so Avogadro number is denoted by Na, and it is the number of particles, means number of atoms present in 1 gram atom of an element, or number of molecule present in 1 gram molecule of a substance, and this number is known as Avogadro number. The amount of substance which contains Avogadro number of atoms or molecules, and that quantity is known as mole. Okay, so mole kya hai? Mole ek aapka unit hai, just to count the number of particles. Number of particles, these particles may be atoms, these may be molecule, or these may be ions, depending upon type of a पार्टिकल्स. किस टाइप के पार्टिकल हम काउंट कर रहे हैं, तो उनको काउंट करने के लिए ये क्या है, एक आपका नंबर दिया गया है. ये वैसे ही है जैसे डेली लाइफ में हम क्या करते हैं, जो आपका डिफरेंट चीजें हैं उनको गिनने के लिए क्या करते हैं, डिफरेंट यूनिट्स यूज करते हैं. फॉर एग्जाम्पल, डजन हम यूज करते हैं 12 आर्टिकल्स के लिए. स्कोर्स हम यूज करते हैं 144 आर्टिकल्स के लिए. सिमिलरली रिम हम यूज करते हैं, ठीक है. तो डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स को काउंट करने के लिए जैसे हम डेली लाइफ में डिफरेंट यूनिट्स यूज कर रहे हैं, सिमिलर वे में मोल क्या है, मोल आपकी केमिस्ट्री में, केमिस्ट की एक यूनिट है. काहे के लिए, फॉर काउंटिंग पार्टिकल्स. अब केमिस्ट्री में काउंट क्या करेंगे हम, ओनली एटम्स. ओके, मॉलिक्यूल्स कैन बी काउंटेड, आयंस कैन बी काउंटेड, इलेक्ट्रॉन्स कैन बी काउंटेड, प्रोटॉन्स कैन बी काउंटेड. ओके, तो ये एक यूनिट है. मींस मोल क्या है, इट इज अमाउंट ऑफ सब्सटेंस कंटेनिंग एवोगाड्रो नंबर ऑफ एटम्स और मॉलिक्यूल. ठीक है, तो जो नंबर ऑफ मोल्स हैं, फॉर एग्जांपल 1 मोल ऑफ हाइड्रोजन एटम. 1 मोल ऑफ हाइड्रोजन एटम का मतलब क्या हुआ, वी हैव 6.022 इनटू 10 रेज टू पावर 23 एटम्स ऑफ हाइड्रोजन. ओके, सिमिलरली 1 मोल ऑफ हाइड्रोजन मॉलिक्यूल कितने हुए, 6.022 into 10 raised to power 23 molecules of hydrogen, and this may be equal to 2 into Avogadro number of atoms of hydrogen. Why? Because 1 molecule of hydrogen is formed from 2 atoms of hydrogen. Okay, so 1 mole of oxygen atom similarly, kitne atom honge, Avogadro number of atoms of oxygen. Okay, and सिमिलरली 1 मोल ऑफ ऑक्सीजन मॉलिक्यूल कितने होंगे, एवोगाड्रो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स ऑफ ऑक्सीजन, और ये कितने हो जाएंगे, 2 इंटू एवोगाड्रो नंबर ऑफ एटम्स ऑफ ऑक्सीजन. क्यों,
क्योंकि ऑक्सीजन का भी एक मॉलिक्यूल कितने एटम से बनता है, दो एटम से, ठीक है। तो एवोगाड्रो नंबर ऑफ एटम अगर हम ले रहे हैं, ठीक है, तो वो आपका एक मोल ऑक्सीजन एटम्स कहलाएगा, ध्यान रखना है अपने। और अगर एवोगाड्रो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स ले रहे हैं तो नेचुरली उसमें कितने होंगे, डबल, 2 into एवोगाड्रो नंबर ऑफ एटम्स ऑफ ऑक्सीजन होंगे। ओके, तो मोल क्या है, मोल इज द SI यूनिट फॉर अमाउंट ऑफ सब्सटेंस। ये हमने जब यूनिट्स की थी उस टाइम मैंने आपको बताया था कि मोल जो है वो अमाउंट ऑफ सब्सटेंस को क्या करता है, मेजर करने का एक SI यूनिट है, ठीक है। 7 SI यूनिट्स हमने पढ़े थे, तो उनमें से मोल जो है एक आपको मैंने बताया था वहां पे, ठीक है। तो इन केस ऑफ गैसेस, गैसेस के केस में कहता है एवोगाड्रो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स अगर ले लें, ठीक है, कितने, 6.022 × 10²³ मॉलिक्यूल्स अगर हम लेते हैं, तो इतने मॉलिक्यूल्स का STP पर जो वॉल्यूम है वो 22.4 लीटर आता है, ठीक है। यहाँ पे मैं बता दूं STP क्या है, स्टैंडर्ड टेम्परेचर प्रेशर। ओके, STP स्टैंड फॉर स्टैंडर्ड टेम्परेचर प्रेशर। तो गैसेज में मैंने आपको बताया था कि गैसेज में हमें टेम्परेचर और प्रेशर को स्टैंडर्डाइज करना पड़ता है। तो टेम्परेचर जो है वो आपका 0 केल्विन लिया जाता है, ठीक है, और जो आपका प्रेशर है, ठीक है, वो आपका 1 एटमोस्फेयर लेते हैं, ठीक है। तो इस तरह से इन कंडीशंस पर जो गैसेस का एवोगाड्रो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स हैं उनकी द्वारा जो वॉल्यूम ऑक्युपाई होगा उसकी वैल्यू कितनी होगी, 22.4 लीटर। और इसको हम क्या बोलते हैं, मोलर वॉल्यूम बोलते हैं, ठीक है। ध्यान रखना, मोलर वॉल्यूम क्या है, एक मोल गैस का वॉल्यूम, मीन्स एवोगाड्रो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स ऑफ गैस का वॉल्यूम, कब, एट STP स्टैंडर्ड टेम्परेचर एंड प्रेशर कंडीशन, ठीक है। टेम्परेचर और प्रेशर मैंने आपको बता दिया, प्रेशर 1 एटमोस्फियर, टेम्परेचर आपका 273 केल्विन, या आप कह सकते हैं 0 डिग्री सेंटीग्रेड। ओके, सो दिस इज मोल। नाउ ये डायग्राम में आपको बताया है कि एक मोल किसी भी गैस का अगर आप लें तो उसका जो वॉल्यूम होगा STP पे वो कितना होगा, 22.4 लीटर होगा, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल ये चार गैसेस ली हैं, ऑक्सीजन, हीलियम, फ्लोरीन और आर्गन। ऑक्सीजन का एक मोल वॉल्यूम सबके बराबर है, क्यों, क्योंकि कंडीशन सेम है। तो सेम कंडीशन पे ये आपने एवोगाड्रो हाइपोथेसिस भी पीछे पढ़ा है, देखो, इक्वल वॉल्यूम ऑफ ऑल गैसेस कंटेन सेम नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स। ओके, तो वी हैव टेकन इक्वल वॉल्यूम, कितने, 22.4 लीटर। ओके, तो इक्वल वॉल्यूम ऑफ ऑल गैसेस में सेम नंबर ऑफ मॉलिक्यूल हैं, कितने हैं, 1 मोल है। 1 मोल मींस एवोगाड्रो नंबर है, ठीक है। तो सभी गैसेस में एवोगाड्रो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स हैं। अब बात मास की करते हैं, तो ऑक्सीजन के केस में एक मोल मॉलिक्यूल का जो मास होगा वो 32 ग्राम आएगा, ठीक है, क्यों, क्योंकि ऑक्सीजन का हमने पीछे पढ़ा था कि ऑक्सीजन का जो ग्राम मॉलिक्यूलर मास है वो कितना है, 32 है, ठीक है। ओ टू आप लिखते हैं तो ओ टू में 16 + 16 कितना हो गया, 32, ठीक है। हीलियम में जो मास है दैट इज 4 4 ग्राम। सिमिलरली फ्लोरीन में 19 + 19, F2 आप लिखते हैं तो 19 + 19 कितना हो गया, 38। और यहाँ पे आर्गन में 39.9 ग्राम, ठीक है। तो इस तरह से गैसेस के केस में वी हैव 1 मोल ऑफ एनी गैस दैट विल हैव सेम वॉल्यूम दैट इज इक्वल टू 22.4 लीटर एट STP। इस डायग्राम में भी तीन गैसेस हमने ली हैं, एक मोल हीलियम जिसका मास 4 ग्राम होगा, कब, जब टेम्परेचर 273 केल्विन है और प्रेशर 1 एटमोस्फियर है, ठीक है। 273 केल्विन कहिए या 0 डिग्री सेंटीग्रेड कहिए, ठीक है, ये अलग अलग स्केल्स हैं टेम्परेचर की, तो हम केल्विन स्केल लेते हैं। वाई, बिकॉज SI यूनिट्स जो है टेम्परेचर का वो केल्विन है, ठीक है, और इसमें थर्मोडायनेमिक स्केल ऑफ टेम्परेचर भी हम इसको बोलते हैं, तो ये हम आगे पढ़ेंगे इस बात को। एक मोल ऑक्सीजन आपने ली तो उसमें सेम कंडीशन पे मास आया 32 ग्राम, और एक मोल नाइट्रोजन अगर आप लेते हैं तो जो मास है वो कितना हो जाएगा, 28 ग्राम, ठीक है। नाउ डिफरेंट डेफिनेशन ऑफ मोल्स हम लेंगे, तो
तो पहला मोल इन टर्म्स ऑफ मास, मास की टर्म में मोल क्या है? सिंपल, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस विच हैव मास इक्वल टू ग्राम एटॉमिक मास। ठीक है, अगर सब्सटेंस एटॉमिक हुआ तो, अगर वो एटम से बना हुआ है तो, ये आपने ध्यान रखना है। ठीक है, तो एलिमेंट के केस में मैंने कहा जनरली क्या है, एलिमेंट्स हमने पढ़ा कि किसके बने होते हैं, एटम्स के बने होते हैं। ठीक है, तो उस केस में उतना अमाउंट सब्सटेंस का जिसका मास कितना हो, ग्राम एटॉमिक मास के बराबर हो, तो उतनी क्वांटिटी एक मोल कहलाती है। ठीक है, सिमिलरली अगर सब्सटेंस आपका मॉलिकुलर है तो एक मोल जो सब्सटेंस होगा उसका मास कितना होगा, ग्राम मॉलिकुलर मास के बराबर। ठीक है, तो फॉर एग्जांपल एक मोल आपका किसका लिया हमने, एक मोल कार्बन एटम का लिया, तो कार्बन एटम का अगर आप लेते हैं तो कितना है, 12 ग्राम, तो एक मोल आपका 12 ग्राम होगा कार्बन एटम का। व्हाई? बिकॉज 12 इज दी ग्राम एटॉमिक मास ऑफ कार्बन। सिमिलरली 1 मोल ऑफ वाटर मॉलिक्यूल, 1 मोल ऑफ वाटर मॉलिक्यूल कितने होंगे, सेम 18 ग्राम। व्हाई? बिकॉज वाटर का जो मॉलिक्यूलर मास है वो कितना है, 18 है, ये निकाला था हमने पीछे। सिमिलरली 1 मोल कार्बन डाइऑक्साइड, 1 मोल कार्बन डाइऑक्साइड कितना है, 44 ग्राम। नाउ नेक्स्ट डेफिनेशन, मोल इन टर्म्स ऑफ नंबर, नंबर की टर्म में मोल क्या है। ठीक है, ये हमने अभी भी पढ़ा, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस जिसमें कितने हो, एवोगाड्रो नंबर ऑफ एटम्स हो, मीन्स 6.022 × 10^23 एटम्स हो, कब, अगर सब्सटेंस एटॉमिक है। ठीक है, और आपके अगर वो मॉलिक्यूलर है तो उस केस में इतने ही क्या होने चाहिए, मॉलिक्यूल्स होने चाहिए। ठीक है, तो एग्जाम्पल के लिए 1 मोल अगर मैं कार्बन एटम लेता हूं तो इसका मतलब उसमें कितने एटम हैं, एवोगाड्रो नंबर ऑफ एटम्स हैं, नंबर संख्या की बात हो रही है, ध्यान रखना है आपने। अगर 1 मोल वाटर मॉलिक्यूल लेता हूं तो उसमें कितने मॉलिक्यूल हैं, एवोगाड्रो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स हैं, मीन 6.022 × 10^23 मॉलिक्यूल्स हैं, काफी ह्यूज नंबर है ये। ठीक है, अगर हम इतने मार्बल ले लें तो पूरी अर्थ के ऊपर जो है वो आपकी 5 किलोमीटर लेयर बन जाएगी, मोटी लेयर बनेगी। ठीक है, तो ये एक आपका एक एस्टीमेट लगाया गया है, काफी ह्यूज नंबर है ये। सिमिलरली आपका 1 मोल कार्बन डाइऑक्साइड मॉलिक्यूल मींस एवोगाड्रो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड। नाउ थर्ड डेफिनेशन, ये भी हमने ऑलरेडी कर ली कि इन केस ऑफ गैसेस क्या होता है, 1 मोल किसी भी गैस का कितना अमाउंट है, जिसका की वॉल्यूम कितना होगा, 22.4 लीटर। किन कंडीशन पे, एसटीपी की कंडीशन पे। एसटीपी मैंने बताया 273 केल्विन टेम्परेचर एंड 1 एटमोस्फेरिक प्रेशर। ओके, और ये आप कह सकते हैं 0 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर और 1 एटमोस्फेरिक प्रेशर। तो एग्जाम्पल के लिए 1 मोल ऑक्सीजन गैस का अगर आप लेते हैं एसटीपी पे तो कितना होगा, 22.4 लीटर। सिमिलरली 1 मोल कार्बन डाइऑक्साइड का लें तो कितना होगा, 22.4 लीटर एट एसटीपी। ठीक है, अब इन तीनों को आपस में रिलेट करेंगे, हम देखें तीनों को रिलेट करें तो जो 1 मोल है देखिए किस किस के बराबर है, ये देखें इस डायग्राम में। 1 मोल मैंने लिया, 1 मोल आपका किसी भी सब्सटेंस का अगर हम लेते हैं तो वो उसके मोलर मास के बराबर होता है, ये देखें मास की टर्म में। मोलर मास मतलब 1 मोल का मास ग्राम में। ठीक है, इसको हमने नाम दिया ग्राम मॉलिक्यूलर मास, अगर सब्सटेंस मॉलिक्यूल से बना है। ठीक है, इसी को हमने नाम दे दिया ग्राम एटॉमिक मास, अगर ये किससे बना है, एटम से बना है। ठीक है, तो मास की टर्म में मोल आपका किस किसके बराबर हुआ, ग्राम एटॉमिक मास के बराबर, अगर सब्सटेंस एटॉमिक है तो, और अगर वो मॉलिक्यूलर हुआ तो उस केस में 1 मोल इज इक्वल टू ग्राम मॉलिक्यूलर मास। ठीक है, तो 1 मोल का जो मास है वो मोलर मास कहलाता है। ठीक है, फिर ले लें दूसरी चीज नंबर की टर्म में। नंबर की टर्म में 1 मोल कितना है, एवोगाड्रो नंबर ऑफ पार्टिकल्स, एवोगाड्रो नंबर ऑफ पार्टिकल्स कितने बताए, 6.02 × 10^23 पार्टिकल्स। ठीक है, अब ये पार्टिकल्स मैंने कहा ये एटम भी हो सकते हैं, मॉलिक्यूल भी हो सकते हैं और आपके आयंस भी हो सकते हैं। ठीक है, ये कुछ भी हो सकते हैं, तो इतने पार्टिकल्स अगर हैं तो उतनी क्वांटिटी 1 मोल कहलाएगी। अब तीसरी चीज हमने वॉल्यूम की टर्म में ली,
इनके इन टर्म्स ऑफ वॉल्यूम, एक मोल जो है किसी भी गैस का कितने के बराबर है, 22.4 लीटर। किन कंडीशन पे, एसटीपी की कंडीशन पे, ठीक है। तो एक मोल किसी भी गैस का 22.4 लीटर होता है एट द कंडीशन ऑफ एसटीपी। ओके, तो एनी गैस कैन बी टेकन हियर। तो ये मोल कॉन्सेप्ट को, तीनों जो डेफिनेशन आपने पढ़ी उन तीनों को इस डायग्राम में मैंने शो किया हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट है अब मोल कॉन्सेप्ट इन केस ऑफ आयनिक कंपाउंड्स। जब हम इस कॉन्सेप्ट को आयनिक कंपाउंड में लगाते हैं तो क्या होता है। अब देखिए, जो आयनिक कंपाउंड्स हैं उनमें आपने देखा है कि जो आपका कंपाउंड होता है दैट इज मेड अप ऑफ एग्रीगेट्स ऑफ आयंस, ठीक है। जो आयनिक कंपाउंड का क्रिस्टल है वो आयंस की एग्रीगेशन से बनता है, उनके इकट्ठे होने से बनता है, ठीक है। तो उस केस में अगर हम बात करें तो एक आयनिक कंपाउंड में बहुत सारे कैटायन होते हैं और बहुत सारे एनायन होते हैं, ठीक है। हम उस केस में मॉलिक्यूलर फॉर्मूला की बात नहीं करते, बल्कि किसकी बात करते हैं, उस कंपाउंड के रेशियो ऑफ आयंस की बात करते हैं, कि वो जो आयंस आपके कंपाउंड में पड़े हुए हैं वो किस रेशियो में है, ठीक है। और वो जो रेशो है वो उस कंपाउंड का क्या कहलाती है, फॉर्मूला कहलाती है, ठीक है, आयनिक फॉर्मूला उसको आप बोलेंगे। तो इन केस ऑफ आयनिक कंपाउंड्स व्हाट हैपेंस, फॉर्मूला जो है दैट रिप्रेजेंट ओनली द रिलेटिव रेशो ऑफ आयंस, ठीक है। वो आयंस किस रेशो में पड़े हैं, जैसे फॉर एग्जांपल सोडियम क्लोराइड हम लिखते हैं NaCl, तो NaCl का मतलब क्या है कि सोडियम आयन और क्लोराइड आयन किस रेशो में पड़े हुए हैं, 1:1 रेशो में पड़े हुए हैं, ठीक है। तो ये आपका क्या बन गई, इसका एक यूनिट का फॉर्मूला बन गया, ठीक है। और वहां पे हमने पीछे भी पढ़ा था कि आयनिक कंपाउंड के केस में हम मॉलिक्यूलर मास नहीं निकालते, बल्कि क्या निकालते हैं, फॉर्मूला मास निकालते हैं, ठीक है। तो वही चीज यहाँ पे आने वाली है अब। तो एक मोल किसी भी आयनिक कंपाउंड का क्या है, इट इज द अमाउंट ऑफ सब्सटेंस विच हैज मास इक्वल टू ग्राम फॉर्मूला मास। ये मैंने कहा कि हमने पढ़ा पीछे ग्राम फॉर्मूला मास है ना, और ये केवल कहाँ लगता है, आयनिक कंपाउंड में भी, ठीक है। तो एक मोल किसी भी आयनिक कंपाउंड का मास की टर्म में अगर एक्सप्रेस करें तो कितने के बराबर होगा, ग्राम फॉर्मूला मास के बराबर होगा, ठीक है। और अगर नंबर की बात करें तो उसमें कितनी होंगी, एवोगाड्रो नंबर्स ऑफ फॉर्मूला यूनिट्स होंगी, ठीक है। तो एग्जाम्पल के लिए फॉर एग्जाम्पल एक मोल सोडियम क्लोराइड मास की टर्म में अगर एक्सप्रेस करें तो कितना होगा, 58.5 ग्राम। कैसे निकाला, सोडियम 23 क्लोरीन 35.5 दोनों को ऐड करेंगे क्या निकल जाएगा, फॉर्मूला मास, ठीक है। तो मास की टर्म में ये 58.5 ग्राम के बराबर है। और नंबर की अगर बात करें तो इसमें कितनी यूनिट्स होंगी, एवोगाड्रो नंबर ऑफ यूनिट्स होंगी, ठीक है। और एवोगाड्रो नंबर ऑफ यूनिट्स अगर आपकी हैं तो इसका मतलब उसमें कितने सोडियम आयन है, एवोगाड्रो नंबर ऑफ सोडियम आयन है और एवोगाड्रो नंबर ही क्या है, क्लोराइड आयन है, ठीक है। तो ये आपने क्लियर ध्यान रखना है, नंबर ऑफ आयंस हम निकाल सकते हैं, पता लग जाएगा हमें। तो अब आती है एसआई डेफिनेशन ऑफ मोल। एसआई डेफिनेशन क्या है, कहता है ए मोल इज दैट अमाउंट ऑफ सब्सटेंस व्हिच कंटेन्स एज मेनी एज एलिमेंट्री पार्टिकल्स एज देयर आर एटम्स इन 12 ग्राम ऑफ C12 आइसोटोप। ये ध्यान से समझना है, C12 हम ले रहे हैं शुरू से आइसोटोप कार्बन का, किसके लिए, रिलेशन निकालने के लिए, ठीक है। तो यहां पे भी हमने पीछे हमने एटॉमिक मासेस का जो रिलेशन निकाला था वो C12 आइसोटोप से निकाला था, ठीक है। तो उसी के रिलेशन में यहाँ पे भी हम कह रहे हैं कि 12 ग्राम अगर हम कार्बन के लेते हैं, कार्बन का कौन सा आइसोटोप लेना है, C12, ठीक है, जिसका आपका मास कितना है, 12 है, ठीक है। तो उसके अगर 12 ग्राम हम लेते हैं जो कि कार्बन का क्या है, ग्राम एटॉमिक मास है, ठीक है। तो उसमें कहता है जितनी एलिमेंट्री पार्टिकल होंगे उतने ही पार्टिकल अगर दिए गए सब्सटेंस के अमाउंट में प्रेजेंट हैं तो उतनी क्वांटिटी एक मोल कहलाती है, ठीक है। तो 1 मोल इज द अमाउंट ऑफ सब्सटेंस विच कंटेन्स एज मेनी एज एलिमेंट्री पार्टिकल एज देयर आर एटम इन 12 ग्राम ऑफ C12 आइसोटोप। आगे लिखता है दीज एलिमेंट्री पार्टिकल्स मे बी एटम, ये एटम भी हो सकते हैं, कब, जब हम
एलिमेंट्स की बात कर रहे हैं, ठीक है। दीज में भी मॉलिक्यूल्स, मॉलिक्यूल्स कब हो सकते हैं, एलिमेंट के केस में भी होते हैं, आपने देखा है मॉलिक्यूल, ठीक है। कुछ एलिमेंट्स के एटम आपके जो है वो इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट नहीं करते, तो उनके जो एटम्स हैं वो मिलके क्या बना देते हैं, मॉलिक्यूल, होमोटॉमिक मॉलिक्यूल पढ़े हमने पीछे, ठीक है। तो मॉलिक्यूल हो सकते हैं, ठीक है, कंपाउंड के केस में तो मॉलिक्यूल ही लेते हैं हम, या फिर आयन हो सकते हैं। आयन कहां पे पढ़े हमने, आयनिक कंपाउंड्स के अंदर पढ़े, ठीक है। नेक्स्ट है फिर इसका इंपॉर्टेंस दोनों की, एवोगाड्रो हाइपोथेसिस मींस एवोगाड्रो नंबर और मोल कॉन्सेप्ट की। तो पहला जो इंपॉर्टेंस है वो क्या है कि इस कॉन्सेप्ट को हम अब किसी भी एलिमेंट के एक एटम या किसी भी एलिमेंट के एक मॉलिक्यूल या कंपाउंड के एक मॉलिक्यूल का एक्चुअल मास निकालने में यूज कर सकते हैं, ठीक है। और ये सबसे इंपॉर्टेंट जो आपकी एप्लीकेशन है वो है, मींस इससे पहले हम किसी भी एलिमेंट के एक एटम का एक्चुअल मास नहीं निकाल सकते थे। जो पीछे हमने मासेस पढ़े थे वो कैसे थे, रिलेटिव मासेस थे, ठीक है। नाउ वी आर इन ए पोजिशन दैट वी कैन कैलकुलेट दी मास ऑफ वन एटम ऑफ एन एलिमेंट और वन मॉलिक्यूल ऑफ ए सब्सटेंस, ठीक है। तो इसको देखिए, एक फॉर्मूला यहाँ पे दे रहा हूं मैं, एक एटम किसी एलिमेंट का अगर आप लें तो उसका जो मास होगा वो किसके बराबर होगा, देखो, ग्राम एटॉमिक मास ऑफ एलिमेंट डिवाइडेड बाई एवोगाड्रो नंबर। इस चीज को समझना है, आपके मोल कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग एक मोल क्या है, एक मोल ग्राम एटॉमिक मास के बराबर है, ठीक है, एलिमेंट के केस में। और उसमें कितने एटम है, एवोगाड्रो नंबर ऑफ एटम है। तो इसका मतलब जो आपका ग्राम एटॉमिक मास है वो क्या है, मोलर मास है, एक मोल का मास है। और उस एक मोल के मास को अगर आप पार्टिकल की संख्या से डिवाइड कर दें तो क्या मिल जाएगा हमें, एक एटम का मास मिल जाएगा, ठीक है। तो ये सिंपल फॉर्मूला है, ग्राम एटॉमिक मास ऑफ एलिमेंट लेंगे डिवाइडेड बाई एवोगाड्रो नंबर। सिमिलरली मास ऑफ वन मॉलिक्यूल ऑफ सब्सटेंस, उसको निकालने के लिए क्या करेंगे, ग्राम मॉलिक्यूलर मास लेंगे सब्सटेंस का और एवोगाड्रो नंबर से उसको डिवाइड कर देंगे, ठीक है। ये एग्जाम्पल लिया हुआ है, फॉर एग्जाम्पल मास ऑफ वन एटम ऑफ सिल्वर, सिल्वर के एक एटम का मास अगर हमने निकालना है तो कितना होगा, 108 ग्राम। 108 ग्राम सिल्वर का क्या है, ग्राम एटॉमिक मास है, ठीक है। और उसको एवोगाड्रो नंबर से हमने डिवाइड कर दिया तो क्या मिल गया मुझे, एक एटम सिल्वर का मास मिल गया, और वो कितना होगा, 1.793 × 10⁻²⁰ ग्राम, ठीक है। सिमिलरली मास ऑफ वन मॉलिक्यूल ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड निकाल लेंगे, कार्बन डाइऑक्साइड का मॉलिक्यूलर मास कितना बताया था, 44, कार्बन 12, ऑक्सीजन 16 + 16 = 32, ठीक है। 32 और 12 कितना हो गया, 44, तो 44 ग्राम डिवाइडेड बाई एवोगाड्रो नंबर, ठीक है। और ये जो मास आएगा वो आपको कितना मिलेगा, दैट इज 7.307 × 10⁻²⁰ ग्राम, ठीक है। तो इस तरह से हम इस कॉन्सेप्ट को यूज कर सकते हैं, कहां, किसी एक एलिमेंट का एक्चुअल मास और किसी एक मॉलिक्यूल के एक्चुअल मास को निकालने में, ठीक है। नेक्स्ट एप्लीकेशन है कैलकुलेशन ऑफ नंबर ऑफ एटम और मॉलिक्यूल इन अ गिवन मास ऑफ एलिमेंट और कंपाउंड। अगर हमें किसी एलिमेंट का मास पता हो या किसी कंपाउंड का मास पता हो तो हम उसमें क्या निकाल सकते हैं, नंबर ऑफ एटम या नंबर ऑफ मॉलिक्यूल निकाल सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका जो रिलेशनशिप होगा वो किस किस के बीच में आएगा, आपके पास ये आएगा आपका नंबर और मास के बीच में, ठीक है। तो फॉर एग्जांपल अगर एक्स ग्राम हमारे पास किसी एक एलिमेंट का या कंपाउंड का है तो उसमें नंबर ऑफ एटम्स और मॉलिक्यूल जो है वो किसके बराबर होंगे, एवोगाड्रो नंबर मल्टीप्लाइड बाई एक्स डिवाइडेड बाई मोलर मास, ठीक है। ये आपने फॉर्मूला ध्यान में रखना है, इस केस में 6.022 × 10⁻²³ ये एवोगाड्रो नंबर है, ठीक है। तो ये फॉर्मूला आपको कहां से मिला, देखो, एक मोल में नंबर ऑफ जो मॉलिक्यूल हैं या जो नंबर ऑफ एटम है वो कितने हैं, एवोगाड्रो नंबर, ठीक है। तो मोलर मास के बराबर अगर मास लेंगे उसमें कितने होंगे और एक्स में कितने होंगे, ठीक है, यू कैन कैलकुलेट, ओके। तो
मोलर मास से डिवाइड करके यू विल गेट दिस फॉर्मूला। तो फॉर एग्जांपल मेरे पास 0.05 ग्राम का एक ड्रॉप है वाटर का, उसमें अगर मुझे मॉलिक्यूल की संख्या पता करनी है तो क्या करूंगा, 6.022 इंटू 10^23 डिवाइडेड बाय 18 मल्टीप्लाइड बाय 0.05, ये फॉर्मूला लगा के आई विल गेट नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट इन 0.05 ग्राम ड्रॉप ऑफ वाटर। ठीक है, एक वाटर की ड्रॉप जिसका मास कितना है 0.05 ग्राम, उसमें कितने मॉलिक्यूल आए मेरे पास 1.673 इंटू 10^21, और ये क्या होंगे मॉलिक्यूल, ध्यान रखना वाटर में मॉलिक्यूल्स आएंगे, क्यों, वाटर आपका कंपाउंड है और कंपाउंड में आपने पढ़ा है क्या होता है स्मॉलेस्ट पार्टिकल दैट इज हेटरोटॉमिक मॉलिक्यूल। ठीक है, सिमिलरली 64 ग्राम सल्फर का अगर आप ले लें तो 64 ग्राम ऑफ सल्फर में जो नंबर ऑफ पार्टिकल्स आएंगे मॉलिक्यूल्स आएंगे, सल्फर में आपने पढ़ा है सल्फर एग्जिस्ट करता है मॉलिक्यूलर फॉर्म में S8। ठीक है, तो 8 एटम से एक मॉलिक्यूल बनता है वहां पे, तो एक सल्फर का एटम का जो एटॉमिक मास है वो 32 है, तो 8 का कितना हो गया 256। ठीक है, तो 256 यहाँ पे क्या है मोलर मास है, एक मोल सल्फर का मास है। ठीक है, तो यहां से आपको क्या मिल जाएंगे नंबर ऑफ मॉलिक्यूल 1.506 इंटू 10^23 मॉलिक्यूल्स। ओके, नेक्स्ट एप्लीकेशन इसकी है, हम किसी भी गैस के गिवन वॉल्यूम में क्या निकाल सकते हैं नंबर ऑफ मॉलिक्यूल निकाल सकते हैं। ठीक है, तो ये जो रिलेशन आपको मिलेगा ये किस किस के बीच में मिलेगा, बिटवीन वॉल्यूम ऑफ गैस एंड नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स ऑफ गैस, तो थर्ड आपका ये एप्लीकेशन है। तो फॉर एग्जांपल अगर VCC किसी गैस का वॉल्यूम है STP पर, तो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल जो है वो गैस के अगर आपने निकालने हो तो इस फॉर्मूला से निकलेंगे, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल प्रेजेंट इन VCC ऑफ गैस एट STP कितने होंगे, एवोगाड्रो नंबर डिवाइडेड बाय 22400। ठीक है, 22400 मिलीलीटर या सीसी एक ही बात है, ठीक है, सेंटीमीटर क्यूब मल्टीप्लाइड बाई VCC। ठीक है, तो VCC में नंबर ऑफ पार्टिकल आप बता सकते हैं। ठीक है, तो फॉर एग्जांपल ये देखें 700 CC अगर अमोनिया गैस के हम लें STP पे, तो उसमें जो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स होंगे वो कितने आएंगे, वो आएंगे इस फॉर्मूला से 1.882 इंटू 10^22। ठीक है, नेक्स्ट एप्लीकेशन कैलकुलेशन ऑफ एक्चुअल मास ऑफ 1 AMU। ठीक है, अब हम 1 AMU का एक्चुअल मास बता सकते हैं, पिछले केस में हमने पढ़ा था कि 1 AMU कितना है, 1 AMU इज 1/12 मास ऑफ कार्बन एटम, कार्बन के एक एटम का जो मास है उसका 1/12 पार्ट जो है उसको हम 1 AMU बोलते थे। ठीक है, तो अब हम उसका एक्चुअल मास बता सकते हैं कि 1 AMU ग्राम में कितना है। ठीक है, तो उसको निकालने के लिए आपका सिंपल फॉर्मूला है, 1 AMU बाय डेफिनेशन क्या है, बाय डेफिनेशन इट इज 1/12 मास ऑफ कार्बन एटम। ठीक है, तो 1/12 लिया हमने, ये वाला आप देख रहे हैं दिस इज 1/12, और एक एटम का मास यहाँ पे रखा, एक एटम का मास कैसे रखा, 12 ग्राम को किससे डिवाइड कर दिया, एवोगाड्रो नंबर से। 12 ग्राम क्या था, 12 ग्राम था एवोगाड्रो नंबर ऑफ एटम ऑफ कार्बन का मास, तो एक एटम का मास कितना हुआ 12 डिवाइडेड बाई एवोगाड्रो नंबर। ठीक है, और उसका भी 1/12 हिस्सा क्या बनेगा, 1 AMU बनता है। ठीक है, तो 1 AMU का जो वैल्यू है वो ग्राम में 1.6606 इंटू 10^-24 ग्राम आएगी, और अगर इसको किलोग्राम में कन्वर्ट करना है तो देन इट इज 1.6606 इंटू 10^-27 किलोग्राम। ठीक है, तो ये 4-5 एप्लीकेशन हमने मूल कॉन्सेप्ट की कर ली, तो आई होप कि आपको ये लेक्चर समझ आया होगा। ठीक है, इन केस ऑफ एनी क्वेरीज अगर आपको पता ना लगी हो कोई चीज तो आप स्क्रीन पे दिए गए मेरे नंबर पे मुझसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, थैंक यू, हैव ए नाइस डे।